चैनल पे जिसका नाम है ड्रॉइड वर्ल्ड। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि अपने पीसी में कैसे स्क्रीन रिकॉर्डर इंस्टॉल कर सकते हैं, वो भी एकदम फ्री में। सो गाइस, आपको एक फ़ाइल डाउनलोड करनी होगी जो कि 8 MB की है और जिसकी लिंक आपको मेरी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो डाउनलोड करने के बाद आपको इसको अपना पीसी ओपन करना है। पीसी ओपन करने के बाद इसको ओपन करना है फाइल को। फाइल ओपन होएगी तो आपको एक पासवर्ड मांगेगा, तो पासवर्ड है V10 प्लस इसका पासवर्ड है, तो आप इसे एंटर कर दीजिएगा। एंटर, तो हमारी एक्सट्रैक्शन हो जाएगी कुछ इस तरह से कंप्लीट। और ये मांगेगा इंस्टॉलेशन कि हाँ आपको इंस्टॉल करना है कि नहीं करना है, तो हम करेंगे एंटर, यस हमें इंस्टॉल करना है। और तो गाइस ये नेक्स्ट करना है आप। और गाइस आपसे ये नहीं पूछेगा कि आपको रिपेयर करना है या रिमूव करना है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी करा हुआ, तो ये मेरे से पूछ रहा है कि आपको ये रिपेयर करना है, मतलब री इंस्टॉल करना है या रिमूव करना है, हटा के दोबारा इंस्टॉल करना है। सो गाइस मैं इसे कैंसिल करूँगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी करा हुआ है। तो आपको ऐसे ही अपना स्क्रीन रिकॉर्डर इंस्टॉल करना है। स्क्रीन रिकॉर्डर का कोई इंटरफेस ऐसा है, हमारे स्क्रीन रिकॉर्डर का इंटरफेस। तो सो गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नई वीडियो पे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।